अरे भैया फंसाया गया ही है। जो देश के हित के लिए बात करता है उसको फंसाया जाता है। सभी साधु संत, सभी शंकराचार्य, सभी महामंडलेश्वर और आसाराम बाबू के साथ आए, किंतु पिनंतु बेरे आज उनके ऊपर आफत आई है, कल दूसरों के ऊपर आफत आ जाएगी, निश्चित समझ लीजिए। इसलिए मैं चाहता हूं कि कोई दोषी भी सिद्ध हो जाए उसके बाद भी उसका साथ देना चाहिए, क्योंकि काम किसके लिए कर रहा है? हिंदू समाज के लिए कर रहा है, वो आदिवासियों के लिए कर रहा है। बापू जी को जानते हैं? बापू जी को कौन नहीं जानता है? ये तो आदि अनाद काल से होता रहा है। चाणक्य को भी इसी तरह हेलेना ने फंसाया था। जो देश के लिए मरता, देश के लिए करता, उसको फंसाया जाता है। जांच कमेटी उन्हीं की, सब कुछ उन्हीं का। प्रज्ञा ठाकुर को क्यों अंदर किया गया? जबकि मालेगांव का सब विस्फोट जो है सब फर्जी निकल रहा है। मैं बापू आसाराम जी से बहुत प्रभावित हूँ। मैं इनका आदर करता हूँ, इनके लेख को पढ़ता हूँ और जो अच्छी बातें हैं ग्रहण करता हूँ। ये तो समय का चक्कर है। भगवान राम को भी बन जाना पड़ा, भगवान कृष्ण को भी भिल्लों से हारना पड़ा। अच्छा नहीं हो रहा है, अन्याय हो रहा है। संतों का अपमान नहीं होना चाहिए, संतों का आदर होना चाहिए। मैं पूरे भारत की जनता से निवेदन करूंगा कि बापू जी साथ खड़े होकर के उनको न्याय दिलाएं, उनका साथ दें। तो यही मेरी प्रार्थना है। वर्तमान समय में जो भी हो रहा है वो धर्म के प्रति एक इस समाज में सरकार और व्यक्तियों के द्वारा एक कुंठा का भाव जागृत किया गया है। एक धर्म की ओर बापूजी ने हिंदुस्तान में एक ऐसी आस्था जगाई थी, इस आस्था पे कुठाराघात ये लोग कर रहे हैं। ये हिंदू समाज और समाज से जुड़े हैं व्यक्तियों के लिए बहुत दयनीय स्थिति की ओर ले जा रहा है। और गुरु इतने महान है कि उनके बराबर कोई है नहीं, उनको गलत फंसाया गया है। ये तो सही बात है। जितना हजारों करोड़ों आदमियों का संस्कार किया है तो ऐसे में नहीं गंदे में फंस सकते। ये वृद्धा हो चुकी है, लेकिन उनको जो है कानून जो है इतना उन्हें कहना, उनको रिहाई होना चाहिए। उनका मेरा कहना यही है। राजनीतिक कारणों से उनको फंसाया जा रहा है। एक वृद्ध अवस्था में आदमी इन सब चीज़ों से दूर रहता है, इनसे उनका कोई लेना देना नहीं है। कुछ व्यक्ति ऐसे हैं जो करे होंगे जिनका उनके ऊपर आरोप लगा दिया गया है। हमारे हिसाब से उनको निर्दोष छोड़ देना चाहिए। ऐसे व्यक्ति को समाज में बहुत जरूरत है। ये बहुत ही अन्याय हो रहा है। बहुत जुल्म हुआ। संत थे, जिनको हम टीवी पर उनका प्रवचन सुनते थे, बहुत उच्च कोटि के संत थे, उनके साथ जो न्याय हुआ बहुत गलत है। संत तो संत ही होता है जो दूसरों के लिए जीवित होता है, और संत से हजारों लाखों करोड़ों लोग आसाराम बापू से प्रभावित हैं और उनके श्रद्धालु हैं। आज भी उन पर श्रद्धा करते हैं। वो एक महान संत